हेलो गाइस, वेलकम टू Rcflying। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं SR-71 ब्लैकबर्ड फाइटर एयरक्राफ्ट, जो कि अमेरिका का सिंगल सीटर डुअल इंजन फाइटर प्लेन है। दोस्तों, अगर आप इस प्लेन को बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दी लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद उसके सभी पार्ट्स आपको ईजिली दिखाई दे जाएंगे। इन सभी पार्ट्स को जोड़ने के बाद ये पार्ट्स कुछ इस तरीके के दिखाई दे रहे हैं। इस प्लेन को बनाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ 10 mm नॉर्मल फिश बॉक्स थर्माकोल, जो आपको इजीली किसी भी फिश मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों, इस प्लेन को बनाना बिल्कुल इजी है। हमें नॉर्मली डायमेंशंस को थर्माकोल शीट पर रखकर अलग अलग काट लेना है। काटने के बाद शीट को अच्छे से सेंड करना है, और सेंड करने के बाद इन सभी पार्ट्स को आपस में तो फ्रेंड्स, फाइनली हमने प्लेन के सभी पार्ट्स को अलग अलग काट लिया है। अब हम हॉट ग्लू की हेल्प से इनको जोड़ने वाले हैं। जोड़ने के बाद हम इसको अच्छे से सेंड करेंगे। अब हमने अपने सभी पार्ट्स को हॉट ग्लू की हेल्प से जोड़ लिया है, और अब हम अपने थर्माकोल को सैंड पेपर की हेल्प से अच्छे से सेंड करने वाले हैं।
अब हमने अपने प्लेन को अच्छे से सेट कर लिया है और अब हम अपने प्लेन के स्टेबलाइजर्स और प्लेन के अपर पार्ट्स को बनाने वाले हैं। सभी पार्ट्स को लगा दिया है और अब हमारा प्लेन इस तरीके से दिखाई दे रहा है। मैंने अपने प्लेन को अच्छे से पैकेजिंग टेप की हेल्प से अच्छे से कवर किया है, जिससे ये काफी स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं फ्लाइंग वीडियो। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स जरूर कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।